I welcome you all in the next video tutorial of Pharmacognosy and Phytochemistry 1. I hope you all are fine and doing well. So dear students, in this video we are going to start yet another topic of unit number 5, that is the carbohydrates, and it is included under the category of the primary metabolites. And in the primary metabolites we have to focus upon the pharmaceutical aids. So first we will study about the pharmaceutical aids, and then we will cover the four drugs included under the carbohydrates, and the drugs are acacia, agar, tragacanth and honey. So let's start. So before starting the pharmaceutical aid, I hope you all know about the primary and the secondary metabolites, and I have also added a link in the description of my one of the video pertaining to the primary and the secondary metabolite explanation. So I request you to watch that video first and then watch this lecture. So let me recall for you guys again. So what are the primary metabolites? The primary metabolites are those metabolites which are, yes, directly involved in the growth, development and the reproduction of the plant, and without which plant cannot survive, like carbohydrates, proteins, enzymes, lipids, etc. Whereas the secondary metabolites, these do not directly involved in the growth, development and reproduction of the plant, but yes, they will provide the defense mechanism to the plant, and without which plant can survive easily. So what is the utility of the secondary metabolites? They provide the defense mechanism to the plant, whereas the primary metabolites, they are responsible for the growth, development and the reproduction of the plant. Look at the syllabus again. I am showing the syllabus again. So in the syllabus we have primary metabolites, and in the category of the primary metabolites we have to cover the carbohydrates. It means carbohydrate is a primary metabolite, then protein, enzymes as well as the lipids. So the primary metabolites ki category mein hume carbohydrates padhne hain, then lipids and of course the protein and enzymes. Whereas if you look at the unit number 4, we have introduction to secondary metabolites. So what are the examples of the secondary metabolites? Like alkaloids, glycosides, flavonoids, tannins, volatile oil and resins. So I hope this is clear to you. So I request you to watch that video and then watch this lecture. It will give you a better understanding. So let's start the pharmaceutical aids. So what are pharmaceutical aids? So these are the drugs or drug substances which have no or little pharmacological effect, but they are essentially used in the preparation of the pharmaceutical doses form. Aisi drugs or aise drug substances jinka apne aap mein bahut hi kam pharmacological effect or role hai, but they are essentially required in the preparation of the different pharmaceutical doses forms, like tablet, injections, emulsion and ointments. To tablets banane ke liye we need pharmaceutical aids. Agar aapko emulsions, injection banane, you must require some pharmaceutical aids. To example se samajhte hi hai kya, jaise for example, yes, we need coloring agents. Kisi bhi formulation ko banane ke liye we need pharmaceutical aid. For example, coloring agents we have required. Natural bhi ho sakte hai, they are artificial also. Synthetics bhi ho sakte hai, semi synthetic bhi ho sakte hai. For example, turmeric, chlorophyll, caramel and cochineal. यहाँ इस इंसेक्ट से हम एक रेड कलर की डाई ऑब्टेन करते हैं, जिसको एज अ कलरिंग एजेंट भी यूज करते हैं. तो ये रहा वो कोचिनियल इंसेक्ट, जिससे हम रेड कलर की डाई ऑब्टेन करते हैं. इन द सेम वे देयर डिफरेंट फ्लेवरिंग एजेंट्स जो हम यूज करते हैं किसी भी फॉर्मुलेशन बनाने में, लाइक कार्डमम, सिनेमन, ऑरेंज पील और नटमैग. तो दीज आर द एग्जाम्पल्स ऑफ फ्लेवरिंग एजेंट. उसी तरह से स्वीटनिंग एजेंट्स में हनी आएगा, शहद, सुक्रोस, लैक्टोस और लिकोराइस भी हम यूज करते हैं. देन बाइंडिंग एजेंट यूज किए जाते हैं हर तरह की फॉर्मुलेशन में, जैसे कि टेबलेट बनाने के लिए, यस वी रिक्वायर सम बाइंडिंग एजेंट्स. उसमें एग्जाम्पल्स आएंगे नेचुरल प्रोडक्ट्स के, अकेशिया और ट्रैगेकेंथ. तो ये दो गम्स हम यूज करते हैं, ये हमारे सिलेबस में भी हैं, दैट इज यूज एज अ बाइंडिंग एजेंट ऑल्सो. देन वी हैव डाइल्यूएंट्स लाइक लैक्टोज, स्टार्च, एराकिस ऑयल, पेपरमिंट वाटर एक्सेट्रा. डिसइंटीग्रेटिंग एजेंट्स ऑफकोर्स, लुब्रिकेटिंग एजेंट, सस्पेंडिंग एजेंट, इमल्सिफाइंग एजेंट, ऑइंटमेंट बेसिस एंड थिकनिंग एजेंट. तो आई होप दिस इज क्लियर टू यू. तो फार्मास्यूटिकल एड्स है क्या? दीज आर द ड्रग्स और ड्रग सब्सटेंसेस व्हिच हैव नो, लेकिन हो भी सकती है लिटिल फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट, बट आर असेंशियली रिक्वायर्ड इन द प्रिपरेशन ऑफ द फार्मास्यूटिकल डोजेस फॉर्म्स. तो डिफरेंट डोजेस फॉर्म्स के लिए, बनाने के लिए, जैसे कि टेबलेट, इंजेक्शन, इमल्शन और ऑइंटमेंट्स के लिए वी रिक्वायर्ड फार्मास्यूटिकल एड्स. लाइक कौन कौन से एग्जाम्पल्स है फार्मास्यूटिकल एड्स के? कलरिंग एजेंट हो सकते हैं, फ्लेवरिंग, स्वीटनिंग एजेंट, बाइंडिंग एजेंट्स, डाइल्यूएंट्स हो सकते हैं. डिसइंटीग्रेटिंग एजेंट्स, डिसइंटीग्रेटिंग कहां पे हम यूज करते हैं? किसी भी टेबलेट बनाने के लिए वी रिक्वायर डिसइंटीग्रेटिंग एजेंट.
ओके, जैसे एग्जाम्पल दे रखा है कार्बोक्सी मिथाइल सेलुलोज. देन वी ऑल्सो रिक्वायर सम लुब्रिकेंट्स, इमल्सिफाइंग, किसी भी सस्पेंशन या इमल्शन को बनाने के लिए हमें क्या चाहिए, सस्पेंडिंग एजेंट्स चाहिए और इमल्सिफाइंग एजेंट्स चाहिए. ऑइंटमेंट बनाने के लिए हमें बीज वैक्स का यूज करते हैं, लेनोलिन या कार्नुबा वैक्स, और भी एग्जाम्पल्स में आ सकते हैं. तो दिस इज ऑल अबाउट द फार्मास्यूटिकल एड्स. सो नाउ लेट्स स्टार्ट अवर मेन टॉपिक ऑफ सिलेबस, दैट इज फर्स्ट इन द प्राइमरी कैटेगरी. वी हैव प्राइमरी मेटाबोलाइट्स की कैटेगरी में फर्स्ट हमारे पास है कार्बोहाइड्रेट्स, इन विच यू हैव टू कंप्लीट द फोर ड्रग्स, अकेशिया, अगार, ट्रैकेंथ एंड हनी. सो लेट्स स्टार्ट विद द अकेशिया. बट बिफोर अकेशिया, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कार्बोहाइड्रेट्स हैं क्या, व्हाट एग्जैक्टली आर द कार्बोहाइड्रेट्स. सो लेट्स स्टार्ट द कार्बोहाइड्रेट फर्स्ट. तो दीज आर डिफाइंड एज द पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड और पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन्स और द कंपाउंड्स दैट ऑन हाइड्रोलिसिस गिव शुगर फ्रक्टोज एंड दे आर रिप्रेजेंटेड बाय फॉर्मूला CH2O होल N. तो आपने याद रखना है. तो है क्या ये पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड और पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन्स, इसे एक स्ट्रक्चर से समझते हैं. सपोज करिए ये एग्जांपल दिया है मैंने ग्लूकोज का, तो ये ग्लूकोज का स्ट्रक्चर है. तो कार्बोहाइड्रेट्स क्या है, ग्लूकोज इज अ कार्बोहाइड्रेट, हमें सबको पता है. पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड, पॉलीहाइड्रोक्सी मतलब पॉली मतलब मैनी, हाइड्रोक्सिल मतलब OH ग्रुप. यस, इसमें बहुत ज्यादा OH ग्रुप है. तो पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड भी है ये CHO, ओके CHO क्या है एल्डिहाइड. तो पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड या सी डबल बॉन्ड ओ, ये पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन भी हो सकते हैं. सो आई होप दिस इज क्लियर. दीज आर दी पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड और पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन्स और द कंपाउंड विच अपॉन हाइड्रोलिसिस गिव ग्लूकोज फ्रक्टोज एंड दे आर रिप्रेजेंटेड बाय फॉर्मूला CH2O होल N. सो नेक्स्ट लाइन क्या है, दीज आर द सब्सटेंसेस ऑफ द यूनिवर्स अक्रेस. यस, यूनिवर्स में अक्रेस में पाए जाते हैं ज्यादातर इन द प्लांट्स और कुछ एक एनिमल्स में भी. फॉर एग्जाम्पल से लो मोलिकुलर वेट कार्बोहाइड्रेट्स आर क्रिस्टलाइन एंड आर सोल्यूबल इन वॉटर एंड पर्टिकुलरली स्वीट इन टेस्ट. जैसे कि अगर लो मोलिकुलर वेट कार्बोहाइड्रेट्स की बात करें, एग्जाम्पल्स क्या आएंगे, ग्लूकोज, फ्रक्टोज एंड सुक्रोज. तो ये क्या है, लो मोलिकुलर वेट कार्बोहाइड्रेट जो कि क्रिस्टलाइन है, सोल्यूबल इन वॉटर है और स्वीट इन टेस्ट है. Whereas the high molecular weight carbohydrates are the amorphous, इनका कोई shape नहीं है, amorphous, tasteless and relatively less soluble in water. Examples आएंगे starch, cellulose, gums, pectin and inulin वगैरह. क्या इसमें insulin दिया है? Example इसमें एक और drug आती है inulin. तो high molecular weight carbohydrates के examples क्या आगे? Starch, cellulose, gums, pectins etc. And depending upon the chemical structure of the saccharides, basically the simple sugars हैं, इसे हमने क्या कहा है, saccharides. तो simple sugars को हमने saccharide भी कहा है, और जो high molecular weight वाले हैं उन्हें हमें basically gums वगैरह आएंगे, और वो polysaccharides include होंगे उसमें. Okay, तो classification की अगर बात करें तो saccharides can be divided into different categories like मोनोसैकेराइड, डाइसैकेराइड, ट्राइसैकेराइड एक्सेट्रा. और अगर मोनोसैकेराइड्स की बात करें तो सिंपल शुगर्स हैं विच कैन नॉट बी फर्दर हाइड्रोलाइज इनटू सिंपल शुगर्स. तो मोनोसैकेराइड्स आर द शुगर्स विच कैन नॉट बी फर्दर हाइड्रोलाइज, वो फर्दर हाइड्रोलाइज नहीं होंगे. कौन से, मोनोसैकेराइड्स. एग्जाम्पल्स क्या है मोनोसैकेराइड्स के, जैसे कि आपने ये क्लासिफिकेशन याद रखनी है, इट इज बेस्ड अपॉन द नंबर ऑफ द कार्बन एटम. अगर मोनोसैकेराइड में नंबर ऑफ कार्बन एटम 2 है तो इसमें क्या क्लासिफिकेशन आएगी, बायोसिस. तो ज्यादातर ये नेचर में एग्जिस्ट नहीं करते. देन इन द सेम वे इफ नंबर ऑफ कार्बन एटम्स इन द मोनोसैकेराइड्स आर 3 दे आर नोन एज ए ट्रायोसिस. एग्जांपल ग्लिसरलडिहाइड. तो लेट्स सी द स्ट्रक्चर ऑफ द ग्लिसरलडिहाइड. मींस इट इज अ मोनोसैकेराइड विच कंटेन 3 कार्बन एटम्स. प्लीज सी द स्ट्रक्चर ग्लिसरलडिहाइड. यस, 1, 2, 3. नेक्स्ट इफ द नंबर ऑफ कार्बन एटम इन द मोनोसैकेराइड्स आर 4 दे आर नोन एज द टेट्रोसिस. एग्जांपल आ गया एरिथ्रियोस. प्लीज सी द स्ट्रक्चर ऑफ एरिथ्रोस. दो तरह की एरिथ्रोस है, डी एरिथ्रोस और एल एरिथ्रोस की फॉर्म. तो 1, 2, 3, 4. तो दिस इज द एरिथ्रोस दैट इज इंक्लूड अंडर द मोनोसैकेराइड्स. देन इफ द नंबर ऑफ कार्बन एटम इन द मोनोसैकेराइड आर 5 दे आर नोन एज द पेंटोस. एग्जाम्पल आएगा राइबोस, जाइलोस और अरेबिनोस. प्लीज सी द स्ट्रक्चर ऑफ राइबोस. 1, 2, 3, 4, 5. यस. देन इफ द नंबर ऑफ कार्बन एटम्स आर 6, तो यहां पे आ गया हमारा एग्जांपल ग्लूकोज का. वी हैव कंप्लीटेड स्ट्रक्चर अलोंग विद गैलेक्टोज, फ्रक्टोज एक्सेट्रा. ये सभी के सभी क्या हैं, तो ऑल दीज आर
6, that is the hexoses, which is under the monosaccharides. So next is the heptoses. It contains 7 carbon atom. Example, mannose and glucoheptose. Jaldi se structure dekhiye. Glucoheptose ka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes. So I hope this classification of monosaccharide is clear to you. Then we have, yes, classification of the disaccharide. So disaccharides are the carbohydrates which upon hydrolysis give 2 molecule of the monosaccharides. लेकिन मोनोसैकेराइड्स क्या थे? दीज आर दी सिंपल शुगर विच कैनोट बी फर्दर हाइड्रोलाइज्ड. ठीक है, दीज आर दी शुगर विच कैनोट बी फर्दर हाइड्रोलाइज्ड इनटू द सिंपल शुगर. एग्जांपल्स हमने देख लिए, जैसे बायोसिस, ट्रायोसिस, टेट्रोसिस, पेंटोसिस, हेक्सोसिस एंड हेप्टोसिस. वेयर एज द डाइसैकेराइड्स, मतलब 2 सैकेराइड्स में टूटेगा. दीज आर दी कार्बोहाइड्रेट्स विच अपॉन हाइड्रोलिसिस गिव 2 मॉलिक्यूल ऑफ द मोनोसैकेराइड, जो कि हाइड्रोलिसिस के वक्त 2 यूनिट देंगे मोनोसैकेराइड के. और मोनोसैकेराइड के एग्जांपल्स आप लोगों ने यहां पे किए. एग्जांपल्स देखते हैं डाइसैकेराइड का क्या है. सुक्रोस. सुक्रोस इज अ डाइसैकेराइड विच अपॉन हाइड्रोलिसिस गिव क्या क्या देगा, ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोस. और हमें यह पता है कि ग्लूकोज और फ्रक्टोस किस कैटेगरी में आएंगे, हेक्सोसिस किसके अंदर है, मोनोसैकेराइड्स में. ओके, तो सेकेंड एग्जाम्पल ऑफ डाइसैकेराइड्स आर द माल्टोस. इट विल गिव glucose plus glucose upon hydrolysis, it will give 2 monosaccharide unit. And third example of disaccharide is lactose, which will give glucose plus galactose. These are the monosaccharides again. So next classification you have to remember about trisaccharide, matlab yes, which upon hydrolysis give 3 molecule of the monosaccharide. Jo hydrolysis ke baad 3 molecules mein hame denge. Example, raffinose sugar. Raffinose, it will give glucose, fructose and galactose upon hydrolysis, means it will give 3 unit of the monosaccharide, whereas gentianose give glucose plus glucose plus fructose. So structure dekhte hain raffinose ka, jo ki ek trisaccharide hai, means it will give 3 unit of the monosaccharides. Please see, ye hai raffinose. Yes, 3 unit hai isme. कौन से, मोनोसैकेराइड्स के. जैसे गैलेक्टोज, ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज, तो 3 मोनोसैकेराइड्स हैं किसके पास, रेफिनोज के पास. नेक्स्ट इज द टेट्रासैकेराइड. यस, व्हिच अपॉन हाइड्रोलिसिस गिव 4 मॉलिक्यूल ऑफ द मोनोसैकेराइड. फॉर एग्जांपल स्टेकियोस. हियर द स्ट्रक्चर ऑफ स्टेकियोस 1, 2, 3, 4. यस, ये टेट्रासैकेराइड है. नेक्स्ट इज द पॉलीसैकेराइड. पॉली का मतलब है मैनी, मतलब दीज आर दी कार्बोहाइड्रेट विच अपॉन हाइड्रोलिसिस गिव इनडेफिनेट, पता ही नहीं, इनडेफिनेट नंबर ऑफ मोनोसैकेराइड यूनिट. फॉर एग्जाम्पल पेंटोसन एंड हेक्सोसन. और इसी के अंदर एग्जाम्पल्स आएंगे आपके गम्स और म्यूसिलेज और पेक्टिन के, जो हमने प्रीवियस वीडियोज में कवर किया है. व्हाट इज डिफरेंस बिटवीन गम्स एंड म्यूसिलेज, वी हैव ऑलरेडी कवर्ड दिस पॉइंट इन द प्रीवियस वीडियोज ऑल्सो. सो लेट्स सी अगेन. गम्स आर दी pathological products, whereas the mucilage are the physiological product. Okay, अगर chemical nature की बात करें तो gums consist of the calcium, potassium and the magnesium salt of polyuronides, whereas these are the sulfuric acid ester, and the ester group basically is a polysaccharide in the mucilage. तो mucilage के केस में आपने एग्जाम्पल भी देखे थे, जैसे कि इसबगोल के केस में जो mucilage present है, एंड गम्स में अकेशिया गम और ट्रैकेन, जो कि हमारे सिलेबस में हम अभी आने वाले लेक्चर्स में उसे कंप्लीट करेंगे. तो आई होप दिस इज क्लियर. तो पॉलीसैकेराइड्स में एग्जांपल्स आ जाएंगे आपके गम्स और म्यूसिलेज का. ओके, तो आई होप वी हैव कंप्लीटेड द क्लासिफिकेशन ऑफ द कार्बोहाइड्रेट विच आर पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड और पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन है. दे आर रिप्रेजेंटेड बाय फॉर्मूला CH2ON. ओके, देन वी हैव कंप्लीटेड द क्लासिफिकेशन लाइक मोनोसैकेराइड विच कैनोट बी फर्दर हाइड्रोलाइज इन टू सिंपल शुगर, जैसे कि ग्लूकोज फ्रक्टोज सभी एग्जांपल थे मोनोसैकेराइड्स के. देन डाइसैकेराइड मतलब जो 2 हाइड्रोलिसिस के दौरान 2 मॉलिक्यूल में कन्वर्ट होंगे मोनोसैकेराइड्स के. फॉर एग्जांपल सुक्रोज कन्वर्ट इनटू ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज. ट्राई अगेन, इट विल गिव 3 मॉलिक्यूल ऑफ मोनोसैकेराइड. टेट्रा में इट विल गिव 4 मॉलिक्यूल ऑफ मोनोसैकेराइड्स. देन पॉलीसैकेराइड में इनडेफिनेट नंबर है, फॉर एग्जांपल गम्स, म्यूसिलेज, पेंटोसन और हेक्सोसन शुगर. सो आई होप दिस विल गिव एन ब्रीफ आइडिया. तो नाउ वी विल फोकस ऑन अवर सिलेबस. लेट मी शो यू अगेन. इन अवर सिलेबस वी हैव कार्बोहाइड्रेट्स, अकेशिया, अगार, ट्रैकेंथ और हनी. तो आई होप यू नो अबाउट फार्मास्यूटिकल एड्स के बारे में आपको पता चल चुका है और कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में भी. तो अब स्टार्ट करते हैं अपने क्रूड ड्रग्स, अकेशिया, अगार, ट्रैकेंथ और हनी से. सो लेट स्टार्ट.
अब अकेशिया की बात हो रही है, मतलब ये क्या है, अनऑर्गेनाइज्ड ड्रग, ओके, इट इज अ अनऑर्गेनाइज्ड गम, हम गम पार्ट यूज करते हैं, तो इट इज कॉमनली नोन एज द इंडियन गम अरेबिक ट्री, व्हाट इज द बोटेनिकल नेम, अकेशिया अरेबिका। तो आपको हमेशा याद रखना जब भी आप एग्जाम्स में बोटेनिकल नेम लिखे, तो क्योंकि बोटेनिकल नेम में जीनस और स्पीशीज, जीनस है अकेशिया, स्पीशीज क्या है अरेबिका, ये हमें इटैलिक्स में लिखना पड़ता है, लेकिन आमतौर पे हम इटैलिक्स नहीं लिख सकते, तो इसलिए जब भी आपको एग्जाम में इसका बोटेनिकल नेम लिखना है तो आपको इसको अंडरलाइन करना है अलग अलग, अकेशिया अलग से अंडरलाइन होगा इस तरह से, और अरेबिका अलग से अंडरलाइन आपको करना है, ये बताने के लिए कि ये इसका बोटेनिकल नेम, और फैमिली को अंडरलाइन नहीं करना है। तो अकेशिया की बात करें, इट इज इंडियन गम अरेबिक ट्री, अकेशिया अरेबिका इज द नेम, इट बिलोंग टू द फैमिली ऑफ मिमोसेसी, विच इज अ सब फैमिली ऑफ द लेगुमिनेसी। तो आप लेगुमिनेसी भी लिख सकते हैं और मिमोसेसी भी लिख सकते हैं। तो लेट मी शो यू द प्लांट अगेन, दिस इज द अकेशिया गम एंड दिस इज द अकेशिया गम ट्री। तो बायोलॉजिकल सोर्स आप कैसे लिखोगे, बिकॉज ये अनऑर्गेनाइज्ड ड्रग है, तो इट इज अ गम ऑब्टेंड एज अ एक्सुडेशन, इस पेड़ से एक्सुडेशन निकलेगी, कहां से, फ्रॉम द स्टेम एंड द ब्रांचेस ऑफ द प्लांट अकेशिया अरेबिका बिलोंग टू द फैमिली ऑफ लेगुमिनेसी। तो बायोलॉजिकल सोर्स आपने पूरा इस तरह लिखना है, ऑब्टेंड एज अ एक्सुडेशन, ओके, फ्रॉम द स्टेम एंड द ब्रांचेस ऑफ द प्लांट अकेशिया अरेबिका। अगर प्लांट की डिस्क्रिप्शन की बात करें, इसकी गम की डिस्क्रिप्शन की बात करें, तो गम देखने में कैसी है, टीयर्स आर, टीयर्स की फॉर्म में है, क्रीम ब्राउन टू रेड इन कलर। अगर पाउडर की बात करें, इट इज लाइट ब्राउन इन कलर, ऑर्डर नहीं है कोई भी, ऑर्डरलेस है, टेस्ट ब्लैंड और म्यूसिलेज की तरह टेस्ट है। और अगर इसकी साइज और शेप की बात करें, तो इट इज इररेगुलर ब्राउन टीयर्स ऑफ वेरिंग साइज। प्लीज सी अगेन, तो इस फॉर्म को, इस शेप को हम टीयर शेप भी बोल देते हैं। तो दिस इज द अकेशिया गम, आपके सामने आपको दिख रहा है, दिस इज द अकेशिया गम। अगर हम कलेक्शन और प्रिपरेशन की बात करें, तो कैसे कलेक्ट करेंगे, बिल्कुल सिंपल है। अकेशिया क्या है, थॉर्नी ट्री है, इसके अंदर कांटे होते हैं। सो रीचिंग अ हाइट ऑफ 2.5 to 3 meter, और जो गिर्थ है इसकी, डायमीटर जो हो, जिसको हम बोलेंगे 0.5 to 1.8 meter, जब हो जाए, द गम इज प्रोड्यूस्ड एज अ रिजल्ट ऑफ इंसिजन टू द प्लांट। जो जब भी पेड़ से हम गम कलेक्ट करेंगे, क्योंकि गम ज़्यादा पैथोलॉजिकल प्रोडक्ट, तो हम पेड़ को, उस जो प्लांट है उसको इंजरी पहुंचाएंगे, उसको इंसाइज करेंगे, कट लगाएंगे, एंड देन द गम्स इज प्रिपेयर्ड बाय द प्रोसेस गोमोसिस विच इज टेक प्लेस इनसाइड द प्लांट, दैट इज इन द जाइलम, और यू कैन से द फ्लोएम और कैम्बियम, नॉट जाइलम, फ्लोएम और कैम्बियम, द गम एक्सुडेट्स, तो गम निकलना स्टार्ट हो जाएगी फ्रॉम द क्रैक्स इन द बार्क ऑफ द वाइल्ड ट्रीज। तो इट इज स्टार्ट एक्सुडेटिंग फ्रॉम द क्रैक्स इन द बार्क ऑफ द वाइल्ड ट्री, which is then dried in the sun, and we can easily obtain the gum by the process of the partial bleaching. So again, I think this is clear, acacia is a thorny tree, so the gum is produced as a result of the incision to the plant, or plant ke andar gums kaise produce hogi, through the process of gamosis which is take place inside the young phloem and the cambium. I hope you remember about these structures also, humne bark ke cases mein in structures ko kiya tha detail mein. दिस इज द कोर्क पार्ट, अगेन सबसे अंदर क्या होगा, पिथ, फ्लोएम टिश्यू की यहां पे बात हो रही है, दिस इज द फ्लोएम एंड दिस इज द जाइलम टिश्यू। सो लेट्स टॉक अबाउट द केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स, गम्स के अंदर क्या क्या केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स है, गम का नाम है अकेशिया अरेबिका, तो प्रिंसिपल कॉन्स्टिट्यूएंट इज द अरेबिन, इट कंटेन अरेबिन विच इज अ कॉम्प्लेक्स मिक्सचर ऑफ कैल्शियम मैग्नीशियम एंड पोटेशियम सॉल्ट ऑफ अरेबिक एसिड। तो आपको इसे नाम से ही याद रखना है, इसके केमिकल कंपाउंड अरेबिन विच इज अ मिक्सचर ऑफ कैल्शियम मैग्नीशियम पोटेशियम सॉल्ट ऑफ अरेबिक एसिड। एंड एक चीज और, अरेबिक एसिड इन हाइड्रोलिसिस गिव एल अरेबिनोस एल रेमनोस एंड डी गैलेक्टोस अलॉन्ग विद डी ग्लुकुरोनिक एसिड। ओके, इट ऑल्सो कंटेन एंजाइम्स लाइक ऑक्सीडेज एंड परऑक्सीडेज, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो वेरी सिंपल केमिकल कंपाउंड। एंड यूजेस की बात करें, इट इज यूज एज डेमल्सेंट सस्पेंडिंग एजेंट इमल्सिफाइंग एजेंट बाइंडिंग एजेंट, तो गम है तो बाइंड तो करेगी, सस्पेंडिंग एजेंट इमल्सिफाइंग एजेंट भी मेजर यूज होगा गम का। इट इज ऑल्सो एडमिनिस्टर्ड इंट्रावीनसली इन हेमोलिसिस, सो यू हैव टू रिमेंबर ऑल दीज यूजेस। सो नाउ लेट्स टॉक अबाउट द केमिकल टेस्ट ऑफ द अकेशिया गम। तो विद द फ्यू ड्रॉप्स ऑफ 0.1% फेरिक क्लोराइड ऑफ द गम सोल्यूशन, देर इज अ चेंज इन द कलर टू ब्लैक और ब्लू ड्यू टू प्रेजेंस ऑफ टैनिंस, मीन्स गम्स ऑल्सो कंटेन टैनिंस, तो यू हैव टू रिमेंबर दिस केमिकल टेस्ट ऑल्सो।
So the next drug is the, yes, tragacanth, commonly known as the gum tragacanth, and the botanical name is the Astragalus gummifer. As you can see, this is the gum tragacanth, and this is the photograph of the tragacanth tree. So this is again an unorganized drug. Plant name is Astragalus gummifer. तो बायोलॉजिकल सोर्स किस तरह लिखेंगे? इट इज ऑब्टेन्ड एज द, जस्ट सी द फोटोग्राफ, इट इज ऑब्टेन्ड एज द गमी एक्सुडेशन बाय इनसीजिंग द स्टेम एंड द ब्रांचेस ऑफ द प्लांट. एस्ट्रागलस गमीफर बिलोंग टू द फैमिली लेगुमिनेसी. ओके, तो आई होप दिस इज क्लियर. बायोलॉजिकल सोर्स और बोटेनिकल नेम में बहुत बड़ा डिफरेंस है. बायोलॉजिकल सोर्स में हमें पार्ट यूज भी करना है, किस तरह ड्रग को ऑब्टेन कर रहे हैं ये भी हम लिखते हैं. तो इट इज ऑब्टेन्ड एज अ गमी एक्सुडेशन by incising the stem and the branches of the plant. Plant ka naam kya hai? Is Astragalus gummifer belong to the family Leguminaceae. If you talk about the description of the plant, just see here, the colors are white or pale yellowish white. Odor, it has no odor, that means it is odorless. Taste is again just like acacia gum, mucilaginous, and the shape, basically tragacanth occur in the form of the thin flattened ribbon like flakes. And the size of these flakes are approximately 12 into, or you can say basically these are varying sizes, like just remember this, 25 into 12 into 2, that means 25 is the length, then breadth, and this is the thickness. Now let's talk about the chemical constituents. It contains two fractions, of which one is soluble in water and other is the insoluble. The water soluble fraction is known as the tragacanthin. Gum ka naam kya hai? Tragacanth. Naam se milte julte iske chemical compounds hain tragacanthin. It constitute about 8-10% of the gum, whereas the water insoluble fraction is known as the bassorin, which constitute about 60-70% of the gum. It also contain 15% of the methoxy group, which is responsible for its high viscosity. So you have to remember this line also. Due to presence of methoxy group, it is highly viscous. So yes, it contain two compounds, tragacanthin and bassorin. So you have to remember. Let's talk about the uses now. So just like acacia, the gum is used as a demulcent, as an emollient in cosmetics, and also used as thickening agent, suspending, as well as emulsifying agent. So it is used along with acacia gum as a suspending agent that we have already covered, and also used in lotions for external use and also in the spermicidal jellies. So you have to remember about the emollients also. What are emollients? So these are used to soothen the skin, jo skin ko soothen karne ke liye, smooth karne ke liye hum use karte hain. To definition dekhte hain emollients ki. This medication used as a moisturizer to prevent the dry, rough, scaly or itchy skin, and also in the minor skin irritation. So remember emollient, and also remember the demulcent. What is demulcent? It is an agent that forms a soothing film over a mucous membrane. If we talk about the chemical test, jaise ki aapne acacia mein humne ek test kiya ferric chloride ka, to isme bhi aapne ferric chloride test yaad rakhna hai. When a solution of tragacanth is boiled with few drops of the 10% aqueous solution of the ferric chloride, deep yellow precipitate is formed. Just like this, deep yellow precipitates banenge jab bhi hum solution of tragacanth ko boil karenge with the 10% aqueous ferric chloride solution ke saath. So let's start the next drug, that is the agar. So yes, common name is agar-agar. It is obtained as a dried gelatinous substance obtains from Gelidium amansai. So I hope you have covered the marine drugs. What is this Gelidium amansai? Yes, obtained from the Rhodophyceae, that is the red algae. So agar is obtained from the algae, that is a red algae. Name is the Gelidium amansai. And you have to remember about the family, that is the Gelidaceae. तो एक्शन भी इसका कुछ जेल लाइक ही है, तो आपको इजीली याद रहेगा. देन इफ यू टॉक अबाउट द केमिकल कॉन्स्टेंट प्रेजेंट इन द अगार, इट कंसिस्ट ऑफ टू पॉलीसेक्राइड्स नेम्ड एज एगोरोस एंड एगेरोपेक्टिन.
It consists of two polysaccharides, agarose and agaropectin. And you have to remember this point also. Agarose is responsible for gel strength of agar, whereas the agaropectin is responsible for the viscosity. Very, very important. As you can see, agarose is also available commercially. So this is the structure of agarose and this is agaropectin. So yes, polysaccharide ki category hum isko rakhte hain. So if we talk the preparation, it is very simple. Mostly, just see this, red algae is grown on the bamboo spread in the oceans, and the seaweeds are scraped from the bamboos, dried and shaken. तो मोस्टली रेड एल्गी कहाँ पे हमें मिलती है? ज़्यादातर जो बैम्बू स्प्रेड ओशंस हैं वहाँ पे हमें रेड एल्गी देखने को मिलती है, और वहाँ पे हम उसकी कल्टीवेशन भी करते हैं लार्ज स्केल पे. प्लीज सी सम ऑफ द फोटोग्राफ रिलेटेड टू द सीवीड कल्टीवेशन. तो कुछ इस तरह से हम सीवीड को आजकल कल्टीवेट कर रहे हैं. इसमें हम कुछ बैम्बूज भी यूज़ करते हैं सीवीड्स को सपोर्ट करने के लिए. तो just look at this. So this is the photograph related to the cultivation of different types of seaweeds. Then uske baad kya karenge, the seaweeds are scraped from the bamboo, wahan se nikal lenge, usko dry karenge, shake. After this bleach is the product to remove. Hum product ki bleaching karenge taki hamare paas jo baki foreign material hai uske andar, jaise uske andar kisi na kisi tarah ki ret zarur hogi, koi na koi shells ya aur marine organisms ho sakte hain, use hum nikalenge. Then the entire material is taken to high altitude where it is washed, bleached by exposing to sun. Sun dry करेंगे और bleaching करेंगे, उसके बाद उसको boiling करेंगे at least for 5 to 6 hours with large quantity of the dilute acidified water. Then the extract is then strained, उसको हम छान लेंगे, जैसे वो गर्म होगा तभी उसको गर्म गर्म छान लेंगे और transfer कर देंगे हम उसको wooden turf में, और जो कि ठंडा होने पर हमें jelly obtain हो जाएगी. If we talk about the description, कैसा दिखेगा? तो white to colorless और yellowish green color, odorless होगा, and taste is the just like mucilage. Please see, this is the agar powder, okay? And basically जो agar powder का हम अगर color और odor की बात करें, वो भी depend करता है हम किस particular plant की species से उसको obtain कर रहे हैं, तो okay? तो समटाइम्स इट मे वेरी टू द येलोज ग्रे और कम्प्लीटली वाइट टू नियरली कलरलेस ऑर्डर इज ऑल्सो कलरलेस कलर इज ऑल्सो देयर. कलरलेस भी हो सकता है, वो येलोज ग्रे भी हो सकता है और वाइट भी हो सकता है. सो लेट्स टॉक अबाउट द यूजेस. यस, अगार का यूज़ क्या है? सबसे कॉमन यूज हम अगर लैब्स की बात करें तो प्लांट टिश्यू कल्चर में और बैक्टीरियोलॉजिकल कल्चर मीडियम में हम अगार यूज करते हैं. तो दिस इज द कॉमन अगार प्लेट. सबसे पहले हम एज अ सॉलिड सपोर्ट हम मीडिया यूज करते हैं बैक्टीरियोलॉजिकल कल्चर में और प्लांट टिश्यू कल्चर में. दैट इज द अगार प्लेट. एंड ऑल्सो यूज एज इमल्सिफाइंग एजेंट एंड द बल्क लैक्सेटिव. इट इज ऑल्सो यूज इन द प्रेपरेशन ऑफ जेलीज, कन्फेक्शनरी आइटम्स ऑल्सो. खास तौर पे जो जेलीज आ रही हैं मार्केट में आज तक, जैसे कि इस तरह की जेलीज, इस तरह के प्रोडक्ट्स आ रहे हैं, दैट ऑल्सो कंटेन अगार. सो आई होप अगार इज क्लियर टू यू नाउ. तो You have to remember one chemical test for agar also. Agar का एक chemical test आप याद रखें, बिल्कुल simple सा chemical test है. As you can see in your screen, एक dye use करते हैं हम. इस dye का solution है, dye का नाम है rhodium red dye. तो when mounted in the solution of the rhodium red dye and examined under microscope, the mounted particles acquire pink color. तो जब भी हम agar को, इस dye को, solution को agar पे mount करते हैं, और माउंट करने के बाद अगर हम उसको माइक्रोस्कोप में देखते हैं तो हमें पिंक कलर ऑब्टेन होता है. ओके, तो दिस इज द केमिकल टेस्ट फॉर द आइडेंटिफिकेशन ऑफ द अगार. और एक और केमिकल टेस्ट आप सिंपल टेस्ट याद रख सकते हैं, जिसमें हम वाटर यूज करते हैं. सिंपल क्या करेंगे, सपोज अगार ले लिया आपने, यू हैव टेकन द अगार, अगार पाउडर ले लिया आपने, यू हैव टू बॉइल अगार विद वाटर. सपोज आपने 1.5 अगार ले लिया, इट वॉज बॉइल्ड विद द 100 ml वाटर, देन यू विल कूल इट. कूल करोगे आप to the room temperature, it form a stiff jelly. अगर jelly बन जाए मतलब वो agar है. आपने agar लिया, boil किया, then cool किया, simple. तो this is the again the simple test for detection of the agar की identification के लिए हम test करते हैं. So let's start the next crude drug. Yes, you are right, honey. You have to remember the name of the honey bee, that is the Meli, Apis mellifera.
एपिस मेलिफेरा और एपिस डोरसेटा। तो आपको दो स्पीसीज याद रखनी है, एपिस मेलिफेरा और एपिस डोरसेटा, DORSATA। और इसकी फैमिली क्या है, किसकी, इस हनी की, इस हनी बी की फैमिली है, यस एपिडे, APIDAE, कॉमनली नोन एज मधु। एंड व्हाट इज द साइंटिफिक नेम इस केस में, हम इसका, क्योंकि दिस इज अ इंसेक्ट कंटेनिंग ड्रग, इंसेक्ट ओरिजिन ड्रग, तो हम क्या लिखेंगे इसका साइंटिफिक नेम। तो सुगर सेक्रीशन डिपॉजिटेड इन द कॉम्ब बाय द बीज, जो एक सुगर सेक्रीशन है, कहां पे, हनी के कॉम्ब से हम निकालते हैं हनी, हनी बी के कॉम्ब से। और ये काम कौन करता है, एपिस मेलिफेरा, एपिस डोरसेटा, इनकी स्पीशीज क्या है, फैमिली क्या है, एपिडे, स्पीशीज है मेलिफेरा और डोरसेटा, जीनस क्या है, एपिस, फैमिली क्या है, एपिडे। तो ये चीजें आपको याद रखनी, जनरल सी चीजें हैं। तो ये हनी ऑब्टेन कैसे करते हैं, सबसे पहले तो ये क्वेश्चन आता है, हाउ वी विल ऑब्टेन। अब होता क्या है, द नेक्टर ऑफ द फ्लावर्स इज अ वाटरी सॉल्यूशन कंटेनिंग 25% ऑफ सुक्रोज एंड 75% ऑफ द वाटर। अब इसमें मेन काम कौन करता है, द वर्कर बी। तो हनी बी में अलग अलग बेसिकली डिसिप्लिन में, हनी बीज की अलग अलग डिसिप्लिन है, उसी तरह से एक है जैसे रानी मधुमक्खी, या एक है वर्कर बी। एज यू कैन सी हेयर, एक हमारे पास होगी क्वीन बी, देन वर्कर, और एक होगा ड्रोन। तो तीनों की बेसिकली यू कैन से मॉर्फोलॉजी में अलग अलग डिफरेंस है, और इनके तीनों के अलग अलग काम है। तो शहद बनाने में भी हमारा जो मेन रोल है वो वर्कर का है, यहां पे दिस इज द वर्कर, हेयर इट इज द ड्रोन, एंड हेयर इट इज द क्वीन। तो वर्कर बी सक्स दिस नेक्टर, वर्कर बी क्या करेगी, सक्स दिस नेक्टर, कौन सा नेक्टर, जो कि फ्लावर्स में प्रेजेंट होगा, थ्रू इट्स होलो ट्यूब ऑफ माउथ, जिसे हमने प्रोबोसिस बोला है, एंड डिपॉजिट इन द हनी सैक कलेक्टेड इन द एब्डोमन। तो इस पार्ट की बात हो रही है जिसको हमने प्रोबोसिस बोला है। सो द वर्कर बी सक्स दिस नेक्टर थ्रू इट्स होलो ट्यूब ऑफ माउथ एंड डिपॉजिटेड इन द हनी सैक located in the abdomen. तो with the help of this proboscis, यहां से ये collect करके suck करेगी और यहां पे ये abdomen में collect करेगी. Then the enzyme invertase present in the saliva of the bee. अब bee के saliva में एक enzyme है जिसका नाम है invertase. ये बहुत important है. ये क्या काम करेगा? It will convert nectar into invert sugar. ये nectar है, उसको invert sugar में convert होगा, which is partially utilized by the bee and the remaining is deposited into honeycomb, जो कि bee कुछ हद तक use करेगी और जो बच जाएगा वो उसके honeycomb में इकट्ठा होता रहेगा, जिसे हम क्या करेंगे, honey bee is smoked to remove the bees and honey is obtained by applying the pressure to it. तो हम धुएं के जरिए जो honey के छत्ते हैं उसको हम धुआं करेंगे, basically smoke चला के इकट्ठा करें। तो सिंपल स्मोकिंग टेक्निक की हेल्प से वी कैन कलेक्ट हनी। देन द हनी ऑफ द कॉमर्स इज हीटेड टू 80 डिग्री सेल्सियस एंड अलाउड टू स्टे। उसको कुछ देर हीट करने के बाद हम उसको रूम टेम्परेचर पे रखेंगे, एंड द इम्प्योरिटीज विल फ्लोट ओवर द सरफेस। उसको हम नेचुरल सी बात है, इम्प्योरिटीज को हमें स्ट्रेंड करना पड़ेगा टू ऑब्टेन द प्योर हनी। चलिए बात करते हैं हनी में ऐसी क्या खास चीज है। हनी इज एन एक्वस सॉल्यूशन ऑफ द ग्लूकोज फ्रक्टोस एंड सुक्रोस। ग्लूकोस कितना परसेंट है, 35% अप्रोक्सीमेटली, फ्रक्टोस 45% एंड सुक्रोस 2%। इट ऑल्सो कंटेन माल्टोस अलॉन्ग विद द गम ट्रेसेस ऑफ द सक्सेनिक एसिड, एस्टिक एसिड, डेक्सट्रिन, फॉर्मिक एसिड अलॉन्ग विद कलरिंग मटेरियल्स। इसके साथ साथ इट ऑल्सो कंटेन सम इंपॉर्टेंट एंजाइम्स लाइक इन्वर्टेज, डाइएसिटेज एंड इनुलेज एंड सम ट्रेसेस ऑफ विटामिंस। तो हनी में सिर्फ स्वीटनिंग एजेंट ही नहीं, ग्लूकोज के साथ साथ बहुत से ट्रेसेस हैं सक्सेनिक एसिड के, एस्टिक एसिड के, डेक्सट्रिन, फॉर्मिक एसिड के, अलोंग विद एंजाइम्स भी हैं लाइक इन्वर्टेज, डाइएसिटेज, इनुलेज, अलोंग विद सम ट्रेसेस अमाउंट, सब काफी कम अमाउंट में विटामिंस भी प्रेजेंट है। सिंस हनी इज अ सैचुरेटेड सॉल्यूशन ऑफ द शुगर, सो ऑन कीपिंग इट स्टार्ट क्रिस्टलाइजिंग। तो अगर हनी को रख दें तो क्रिस्टलाइज हो जाता है कुछ समय बाद। प्लीज सी दिस इमेज, तो ये हनी स्टार्ट हो गया क्रिस्टलाइज होना, ये जमना शुरू हो जाता है हनी। इफ यू टॉक अबाउट द यूजेस, इट इज यूज्ड एज अ डर्मल सेंट एंड स्वीटनिंग एजेंट।
एंड इट ऑल्सो यूज एज एंटीसेप्टिक एंड अप्लाई टू बर्न्स ऑल्सो. एक्सटर्नल भी यूज है इसका और इंटरनल भी यूज है. इट इज यूज इन द प्रेपरेशन ऑफ द क्रीम्स, लोशन, सॉफ्ट ड्रिंक्स एंड कैंडीज. तो कन्फेक्शनरी इंडस्ट्रीज में, इवन इन द, अगर मेडिसिन पर्पज की बात करें तो आयुर्वेद में कई सारी ऐसी फॉर्मुलेशन है जिसे हम शहद के साथ बनाते हैं, बेसिकली यूज करते हैं शहद को एज अ व्हीकल और कंज्यूम करने के लिए भी. जैसे कि डिफरेंट चूर्ण फॉर्मुलेशन आर देयर, जैसे कई फॉर्मुलेशन आती हैं, काफी फेमस फॉर्मुलेशन है एक सीतोपलादि चूर्ण. तो इस फॉर्मुलेशन को हम यूज करते हैं इन द कफ और ब्रोंकियल अस्थमा. तो इस फॉर्मुलेशन को लेने का तरीका क्या है, सपोज आपने एक चम्मच लिया इस फॉर्मुलेशन का और एक चम्मच आप लोग शहद का, दोनों को मिक्स करके आप लोग कंज्यूम करेंगे. तो दिस इज अनदर यूज ऑफ हनी, जिसमें हनी को यूज करते हैं एज अ व्हीकल फॉर फॉर्मुलेटिंग द आयुर्वेदिक ड्रग्स और स्वीटनिंग एजेंट डबल सेंट, और ये सारे यूजेस हमें ऑलरेडी पता है इस चीज के. इन द लास्ट आई एक्नोलेज ऑल द सोर्सेज आई हैव यूज्ड टू प्रिपेयर दिस वीडियो. तो दिस वीडियो इज फॉर एजुकेशन पर्पज ओनली, नो कमर्शलाइजेशन इज इन्वॉल्व्ड. सो आई होप दिस इज क्लियर. तो सबसे पहले हमने फार्मास्यूटिकल एड्स किया, एक बार फिर से रिकॉल करते हैं. तो फार्मास्यूटिकल एड्स क्या है, दीज आर ड्रग्स और सब्सटेंसेस व्हिच हैव नो और वेरी लिटिल फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट बट आर एसेंशियली रिक्वायर्ड इन फॉर्मुलेटिंग डिफरेंट डोजेस फॉर्म्स, जो कि डोजेस फॉर्म बनाने के लिए अति आवश्यक है. जैसे कलरिंग एजेंट भी हो सकते हैं, स्वीटनिंग एजेंट भी हमने कर लिए, एग्जाम्पल हमने देखा हनी का, बाइंडिंग एजेंट के एग्जाम्पल्स हमने देख लिए अकेशिया ट्राइकेंथ, सस्पेंडिंग एजेंट और इमल्सिफाइंग एजेंट में भी वी आर यूजिंग द गम अकेशिया एज वेल एज द ट्राइकेंथ का. थिकनिंग एजेंट्स के लिए यस वी आर यूजिंग द अगार और एज अ सोलिडिफाइंग मीडिया अगार इज वेरी वेरी कॉमनली यूज्ड. देन वी हैव सीन द कार्बोहाइड्रेट ऑल्सो. तो कार्बोहाइड्रेट्स हमने कर लिए, दीज आर द पोलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड और पोलीहाइड्रोक्सी कीटोन रिप्रेजेंटेड बाय जनरल फॉर्मूला CH2O होल N. We have already completed the classification of the carbohydrates also, along with our drugs like agar. Then we have completed the acacia. Then we have completed tryptophan and honey. So thank you very much for your patience and listening. See you in the next lecture. There is one important chemical test also for detection of honey. हनी की डिटेक्शन के लिए एडल्ट्रेशन, क्योंकि बहुत ज़्यादा होती है हनी में, शायद में मिलावट आप लोगों को पता ही है बहुत ज़्यादा होती है. तो उसके लिए जनरल टेस्ट है एक, एक टेस्ट आपने याद रखना है जिसमें हम रिसोर्सिनोल का यूज़ करते हैं. ये केमिकल है जिसका नाम है रिसोर्सिनोल. तो ये बेसिकली जो केमिकल टेस्ट है, इट इज़ यूज फॉर डिटेक्शन ऑफ द आर्टिफिशियल इन्वर्ट शुगर इन द हनी. द नेम ऑफ द टेस्ट इज द फीज टेस्ट, FIEHES. तो इस टेस्ट में करते क्या, हम बिटर रिसोर्सिनोल यूज करते हैं. बेसिकली इस टेस्ट की किस लिए यूज करते हैं, डिटेक्शन ऑफ द आर्टिफिशियल इन्वर्ट शुगर. होता क्या है, आर्टिफिशियल इन्वर्ट शुगर में एक केमिकल कंपाउंड है दैट इज नोन एज द फुरफुराल प्रेजेंट होता है. तो बिटर रिसोर्सिनोल को यूज करते हैं फुरफुराल की डिटेक्शन के लिए. प्लीज सी दिस, दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ फुरफुराल. तो यू कैन से दैट आर्टिफिशियल इन्वर्ट शुगर एंड एडल्ट्रेंट ऑफ हनी कंटेन फुरफुराल विच इज डिटेक्टेड बाय फीज टेस्ट. होगा क्या, इट गिव्स इंस्टेंट रेड कलर विद रिसोर्सिनोल इन हाइड्रोक्लोरिक एसिड. अगर हम हनी को टेस्ट करें रिसोर्सिनोल, जिसको हमने रिसोर्सिनोल को मिक्स किया हमने HCl के साथ बेसिकली, तो रिसोर्सिनोल HCl सॉल्यूशन में अगर बेसिकली रेड कलर आ जाए, दैट मीन इट कंटेन फुरफुराल, मतलब कि उसके हनी के अंदर एडल्ट्रेशन है. तो आई एम रिपीटिंग अगेन, आर्टिफिशियल इन्वर्ट शुगर एंड एडल्ट्रेंट ऑफ हनी is detected by this test, Fields test. It give red color with resorcinol in hydrochloric acid. Okay, so I hope this is clear. Thank you very much for your valuable time.